أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة على أهلها أما بعد تیر لگتے ہی نہ کیسے غرق ہوتا ملک شام تیر لگتے ہی نہ کیسے غرق ہوتا ملک شام مشک کا پانی نہیں تھا نوح کا طوفان تھا تیر لگتے ہی نہ کیسے غرق ہوتا ملک شام مشک کا پانی نہیں تھا نوح کا طوفان تھا ایڑیاں ہم شکل پیغمبر نے رگڑی تھی جہاں ایڑیاں ہم شکل پیغمبر نے رگڑی تھی جہاں میرا دل کہتا ہے وہ بیعت کا قبرستان تھا ایڑیاں ہم شکل پیغمبر نے رگڑی تھی جہاں میرا دل کہتا ہے وہ بیعت کا قبرستان تھا اور کربلا کی جنگ میں آنکھوں نے دیکھا تھا میری کربلا کی جنگ میں آنکھوں نے دیکھا تھا میری ایک طرف آدم کھڑے تھے ایک طرف شیطان تھا تاریخ آدم و عالم اس بات پر گواہ و شاہد ہے کہ آدم سے لے کر کے خاتم تک اور خاتم سے لے کر کے آج تک کبھی کسی حق پرست نے کسی باطل پرست کے سامنے اپنے سر کو نہیں جھکایا اگر ایسا ہو گیا ہوتا تو زمین اور آسمان میں جو کچھ ہے وہ سب ختم ہو جاتا قرآن گواہ و شاہد ہے کہ اگر کسی بھی زمانے میں کبھی بھی کوئی بھی حق پرست کوئی سچا کسی جھوٹے کے سامنے اپنے سر کو جھکا دے تو زمین اور آسمان میں کچھ باقی نہ رہے اور زمین اور آسمان میں فساد پیدا ہو جائے آج پوری کائنات کا وجود اس بات پر گواہ و شاہد ہے کہ کل سے لے کر کے آج تک اور آج سے لے کر کے اب تک کسی بھی سچے نے کسی جھوٹے کی بات نہیں مانی اور یہی بات تھی جس کو یزید جیسا فاسق و فاجر جس کے پاس نہ دین تھا نہ شریعت تھی نہ انسانیت تھی جو انسانیت کا بھی دشمن تھا دین کا بھی دین کا بھی دشمن تھا ایمان کا بھی دشمن تھا اور جس کو نہ رشتوں کا پاس تھا نہ لحاظ تھا جس کو معلوم ہی نہ تھا کہ حلال کیا ہے حرام کیا ہے اس کے پاس ساری کائنات کی ہر چیز موجود تھی جو اپنے زمانے کا ہفت اقلیم بادشاہ تھا جہاں جہاں بھی حکومت تھی وہاں وہاں یزید کے نام کے چنڈے گڑے تھے اور پرچم لہرا رہے تھے اس کے بعد یہ کون سی خلیش تھی کہ اس نے آقا حسین سے بیعت مانگی اور حسین کے بیعت سے انکار کرنے پر اس نے کہہ دیا کہ حسین کا سر چاہیے اس کا مطلب یہ ہوا اس کے دل میں بڑی خلیش تھی کہ آخر حسین ہمارے سامنے سر کیوں نہیں جھکا رہے ہیں اس لیے کہ وہ پڑھا لکھا تو بہت زیادہ نہ تھا مگر شاطر بہت تھا بڑا ذہین تھا بڑا چالاک تھا بڑا مکار تھا اور اس کے جو آس پاس بیٹھنے والے تھے انہوں نے اس کو سمجھا دیا تھا کہ دیکھو اگر حسین نے تمہاری بیعت نہ کی تو پھر سمجھ لینا کہ کائنات میں تمہاری حکومت کا کوئی دست حکومت پر کوئی مہر لگانے والا نہیں ہے تم اپنے سے جو چاہو کرو لیکن تمہاری باتوں کی تصدیق کرنے والا کوئی نہیں ہے اس کی تصدیق کے لیے کسی صادق کی ضرورت ہے ابن صادق کی ضرورت ہے کسی عادل کی ضرورت ہے کسی ایسے عادل کی ضرورت ہے کہ جو اپنے زمانے میں بھی عادل ہو اور جس کی عدالت کا چرچا پوری کائنات میں ایک ساتھ بلند ہو اور جب کہنے والا کسی دنیا کے عادل کا ذکر کرے تو بات یہاں تک نکل کے آئے کہ ہاں علی اس
ऐने अदालत को कहते हैं कि जिनकी ढाई बरस की जाहिरी हुकूमत में न कोई भूखा सोया और न किसी के सर पे छत का ऐसा इजाज न था। ये उसको पता था। तफसील में जाने का वक्त नहीं, आप सुबह से इस वक्त तक आ गए और उसके बाद माल मजलिस भी अदा करना है और यहीं से मैं अपनी बात को रब दे रहा हूं। और बस यूं समझ लीजिए कि सारी कायनात में एक नाम सदाकत के ताजदार का जिसे हुसैन कहते हैं, एक नाम वफाओं के परवरदिगार का जिसे हुसैन कहते हैं, एक नाम उस ईमान के सर बुलंद शहजादे का जिसे हुसैन कहा जाता है। इसलिए कि दो लफ्ज़ें, यहाँ से मेरी बात मुकम्मल हो रही है, दो लफ्ज़ें तारीख इंसानियत में और तारीख आदम आलम में हैं, एक लफ्ज़ मोहब्बत है, एक लफ्ज़ वफा है। दोनों का फ़र्क सुनिए और बात मुकम्मल कर रहा हूँ। मोहब्बत बतन इस्मत तहारत से पैदा होती है, वफा बतन शजाअत से पैदा होती है। मोहब्बत बतन इस्मत तहारत से पैदा होती है, वफा बतन शजाअत से पैदा होती है। मोहब्बत आका है, वफा महकूम है। मोहब्बत असल किताब है, वफा उसका हाशिया है। मोहब्बत जिस्म है, वफा उसकी रूह है। मोहब्बत काबा है, वफा उसका गिलाफ है। मोहब्बत कुरान है और वफा उसकी उसका तर्जमा और उसके माने है। जब मोहब्बत मुजस्सम हो जाए तो तारीख उसे हुसैन कहती है, जब वफा मुजस्सम हो जाए तो तारीख उसे अब्बास कहती है। एक फर्क और है, जब मोहब्बतों का शाहकार गहवारे में हो, जब मोहब्बतों का शाहकार गहवारे में हो तो आका हुसैन, जब मोहब्बतों का शाहकार गहवारे में हो तो जिब्रील झूला झूलाता है, जब वफाओं का शाहकार गहवारे में हो तो जिब्रील नहीं आता, मोहब्बतों का शाहकार गहवारा झूलाता हुआ नजर आता है। यह है बुनियादी फर्क और यही दो लफ्ज़े हैं, मोहब्बत और वफा। तारीख तशनगी में भी दो लफ्ज़े हैं, तारीख तशनगी में दो लफ्ज़े पाई जाती हैं, एक साकी और एक सक्का। आप आमादा हैं? तारीख तशनगी में दो लफ्ज़े, एक साकी और एक सक्का। साकी वो जो दोस्तों को सैराब करे, साकी कौसर, सक्का वो जो दोस्तों और दुश्मनों दोनों को सैराब करे। साकी कौसर, सक्का सक्काए हरम। मौला हुसैन ने पहली मर्तबा गाजी को सक्का कहा, कब? जब बच्चों की प्यास की बात आई तो मौला हुसैन ने फरमाया, अब्बास तुम तो सक्का हो, पानी का इंतज़ाम करो। आ गया, पानी का इंतज़ाम करो। और गाजी ने पानी का ऐसा इंतज़ाम किया कि आज पूरी कायनात के पर्दे पर कोई प्यासा नहीं रहता। सबीलें लग रही हैं, ये सबील क्या है? प्यासों की याद में सबीलें। आप पुरानी अदालत से जुलूस लेके निकले, ये हुसैन की कामयाबी और फतह का जुलूस था, जो तमाम तर रास्तों से होता हुआ अपने दरगाह फातिमा में आ गया। जगह जगह लोग पानी की बोतलें, ड्रमों में पानी भरे हुए, शरबत लिए हुए, पी लीजिए। क्यों भाई? क्या लगे, ये प्यासों की सबील है, ये प्यासों के लिए सबील लगाई गई है, आप पानी पीजिए। का इन बोतलों की कोई कीमत? कह लगे, नहीं, हम बोतलों की और पानी की कोई कीमत नहीं लेते, इसलिए कि हम उस प्यासे की याद बनाते हैं कि जिसने अपने कीमती खून का नजराना पेश करके सारी कायनात को सैराब करने का इंतजाम कर दिया। एक करबला के प्यासों हम गरीबों का सलाम, एक करबला वालों हम गरीबों का सलाम। आप जानते हैं
ये चादर में लिपटी हुई बीबियां, ये छोटे छोटे बच्चे दरगाह फातिमान बादशाह बाग के दरवाजे से लेकर के और दरगाह फातिमान के दरवाजे तक तिल रखने की जगह नहीं है, तिल रखने की जगह नहीं है। जो जहां है जल्दी चलो, जगह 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 ना चली जाए। हमें जगह लेनी है, मौला की ज्यारत करनी है। अमारियों की ज्यारत कर चुके, मौला इमाम हसन अस्करी का ताबूत उठा चुके। अजीजों, जब हम किसी शहीद का ताबूत उठाते हैं तो कहते हैं आहिस्ता उठाना, ऐसा ना हो कि इसके जख्म हरे हो जाए। मगर ये तो इमाम हसन अस्करी का ताबूत है, पूरा वजूद पूरा जिस्म जहर के असर से नीला सा हो गया था। और हमने तो अपने ज़माने के इमाम को पुरसा देते देते सलाम कर लिया, ए मौला ए ज़माने के इमाम, हम गरीबों का पुरसा, आप सुल्तान हासर हैं, हम आपकी हुकूमत हैं, हम आपकी रैयत हैं। ए मौला, अपनी रैयत का सलाम, अपने चाहने वालों का सलाम। और मौला, हम इसी आसिस हम इसी उम्मीद से आए हैं कि आपके डर से कोई खाली नहीं जाता। मौला, आज इनकी झोलियां भर दीजिए, आज इनकी झोलियां भर दीजिए। हम गुनहगार हैं मगर हुर से ज्यादा खतावार तो नहीं। बस करीम आका, ए करीम आका, अलविदा कहते हुए ये कहते हैं कि मौला जा तो रहे हैं, अगले साल फिर आइएगा। ए मौला, ए बीबी ज़ैनब, अगले साल फिर आना। ए शहजादों, ए औन मोहम्मद, फिर आना। ए भैया अली असगर, ए बेटा ए भैया अली असगर, ए शशमाहे, ए शीरखार, आइना फिर आना। माओ की गोदियाँ वीरान सी लगने लगी हैं। और आप पता है हमारे घर की माएँ बहनें, आज जो ये रात गुजरी है, इस रात में शायद अपने बच्चों को कुछ देती नहीं है, ना दूध है ना पानी। क्यों? इसलिए कि कल मौला का आखिरी दिन है। ए बच्चों, मौला को सलाम कर लो। ए बीबियों, मौला को सलाम कर लो। और हाँ, बस गुफ्तगू तमाम है। भाई एक फिक्रा रवायत का सुनिए, वो भी इसलिए कि मदीने तक काफिला पहुंच गया शाम कूफा से होता हुआ। और एक फिक्रा कह के बात मुकम्मल कर दूंगा। शाम का टूटा हुआ कैद खाना, बीबियों की वहाँ से चलने की तैयारी, अमारियाँ नाके बिठाए गए। अब ये नाके वो हैं जिन पर सियाह अमारियाँ हैं, अब इन पर सवार करने के लिए गाजी नहीं हैं। ज़ैनब ने एक बीबी को सवार किया, आप जानते हैं, ठहर के सुन लीजिए, आंसुओं को रोकने न दीजिएगा। जब ये अमारियाँ तैयार हो गईं और सारी अमारियों पर बीबियाँ सवार हो गईं, तो जनाब सानिया ज़हरा ने देखा एक अमारी खाली है, उसमें कोई नज़र नहीं आता। दाहिने देखा, बाएं देखा, और एक मरतबा जनाब सानिया ज़हरा ने उम्मे कुलसूम से कहा, ए बीबी, रबाब नज़र नहीं। बीबी, रबाब नजर नहीं आती। दोनों बीबियां हाथ थाम के आगे बढ़ी, कैद खाने के करीब पहुंची। अब जो देखा अंधेरे में, एक बीबी अंधेरे में छोटी सी कब्र के ऊपर चादर रखे हुए, दो छोटे छोटे गोशवारों को रखे हुए कब्र के ऊपर हाथ रखे कहती है, सकीना चादर आ गई, ए सकना बुंदे भी आ गए, चलो काफिला जा रहा है। बड़ी तमन्ना थी, कब्र सकीना लरज गई। अम्मा खुदा हाफिज, अम्मा खुदा हाफिज। बा मैं पढ़ चुका, आप सुन चुके। जब कैद खाने के दरवाजे पर जनाब रबाब आई, शाम की औरतें लिबासे सोग पहन के रबाब के गिर जमा हो गईं। रबाब से कहने लगी, बीबी हमारे लायक कोई खिदमत हो तो बताइए। जनाब रबाब ने आंसुओं को पोछा और कहा, देखो मैं सैदानी नहीं हूँ, मैं बहुत गरीब हूँ, मैं तुमसे गुजारिश कर रही हूँ। शाम की औरतों ने कहा, जी बीबी बताइए। तो जनाब शहजादी रबाब कहती हैं, बीबी अगर हो सके तो शाम के वक्त एक शमा ज़रूर जला दे, मेरी बच्ची को अंधेरे से बड़ा डर लगता था, मेरी सकीना को अंधेरे से बड़ा डर लगता था।
और अगर हो सके तो थोड़ा सा पानी कब्रे सकीना पर छिड़क देना। आप जानते हैं जो लोग कलकत्ते से वाकिफ हैं, जो लोग कलकत्ते से वाकिफ हैं, बहुत से लोग यहाँ के रहते हैं, आज 8वीं रबीउल अव्वल को मस्जिद बसरावी के हौज के ऊपर एक छोटी सी तुर्बत बनाई जाती है, नीचे पानी ऊपर तुर्बत। मतलब क्या कहूँ, पुरसा देने वालों की वो कयामत की मंजिल होती है। खाली उसे देखते पानी लहरा रहा है, ऊपर तुर्बत पे शमा जल रही है, घर जाके तसव्वुर के सोचना कि सकीना को क्या क्या ख्याल था। वो कहती थी और अपने भाई से भी कहा था, भैया किसी नर्म ज़मीन पर मुझे दफन कर, मेरी हड्डियां प्यास से सुलग रही। बस लीजिए, काफिला मदीने आ गया, पर्दे का अहतमाम हुआ, रसूल के रोज़े पर शहजादियाँ, अभी आप ज़ियारत कर रहे थे, शहजादियाँ रसूल के रोज़े पर, कोहराम, एक सुकूत तारी हो गया। इमाम सज्जाद ने कहा, भाइयों ज़रा खामोश हो जाओ, मेरी फूफी अपने नाना तक आना चाहती है। एक सुकूत, बीबियाँ दो रोया खड़ी हो गईं, जनाब ज़ैनब सर झुकाए, कमर झुकाए, आहिस्ता आहिस्ता लड़खड़ाते कदमों से नाना के रोज़े पर पहुँची और अपने आप को नाना के रोज़े पर गिरा दिया। कहने लगी, नाना अपनी बेटी का, अपनी नवासी का सलाम कबूल कीजिए। नाना, ए नाना सलाम कबूल कीजिए। कब्र से आवाज़ आई होगी, हाँ ज़ैनब, हाँ ज़ैनब, हाँ ज़ैनब। तो जनाब फ़ातिमा की बेटी, वो मसाइब की माँ जिसे उम्मुल मसाइब कहते हैं, जनाब ज़ैनब ने कहा, नाना अगर यहाँ मजमा न होता तो मैं बताती कि मेरी पीठ पर कितने तानों के निशान हैं, कितने ताजियानों के निशान हैं। और ये कह के जनाब ज़ैनब या अली कह के उठी और आगे बढ़ के अम्मा की मज़ार पर अपने आप को गिरा दिया। ए अम्मा, ये देखो तुम्हारे हुसैन का कुर्ता, ये देखो ज़ैनब सुनानी लाई है, नाना की उम्मत ने तोहफा है। लिहाजा जिन किसी का हो, जिन किसी का हो, वो बराए करम ये आकर ले लें। मैं बस अदब दरख्वास्त गुजार हूँ जनाब क़िबला काबा हुज्जतुल इस्लाम मौलाना सैयद मोहम्मद अकील साहब से कि मजलिस खिताब फरमाएं। आप हजरात नारे सलवात से इस्तकबाल करें। हजरात मजलिस हो चुकी है, सिर्फ चंद जुमले इस हवाले से कि खुदावंद आलम, सबसे पहले आप लोगों के लिए दुआ कि खुदावंद आलम आपकी इस इबादत को कबूल फरमाए। ये एक दो दिन नहीं बल्कि 2 महीना 8 दिन और जिक्र हुसैन करना, आंसू बहाना और बीबी फातिमा जहरा की खिदमत में अपनी आज़ादारी का नजराना पेश करना। लेकिन आप जानते हैं, बस एक जुमला कहूँगा, मौल एजाज भाई यहाँ बैठे हैं, बहुत दिनों बाद सुना और जी भर गया। बस दो जुमले कहूँगा, बस वो दुआ भी है और सबके लिए दुआ भी है। देखिए मोजेज़ा एक अजीब चीज़ है, मोजेज़ा बगैर मोजिज़ नुमा के नहीं होता है, मोजेज़े के लिए मोजिज़ नुमा का होना शर्त है। अज़ाए सैयदु शुहदा भी एक मोजेज़ा है, ये ज़िक्र हुसैन एक मोजेज़ा है। इसके मोजेज़ा होने में किसी को कोई शक व शुबा नहीं हो सकता है। लेकिन मैंने अर्ज़ किया कि कोई भी मोजेज़ा बगैर मोजिज़ नुमा के नहीं। तो आप सोचिए कि अगर किसी का इकलौता बेटा हो, जवान इकलौता बेटा इस दुनिया से गुजर जाए, आंखों के सामने दम तोड़ दे, ये मनाजिर हमारे सामने अक्सर आते रहते हैं, कितना बड़ा गम है और कितना बड़ा दर्द है और कितना बड़ा जख्म है बाप के लिए। कितने दिन ये अल्लाह का एहतमाम है और ये उसकी रहमत है,
एक महीना, दो महीना, साल भर, इससे ज्यादा दिन कोई भी गम टिकता नहीं है। कुछ दिनों बाद तस्करा कीजिए बेटे का तो बाप रो देगा, माँ रो देगी, लेकिन जैसे जैसे वक्त बीतेगा ना तो वक्त हर जख्म का मरहम होता है, वो मरहम बन जाता है उसके लिए। फिर तस्करा होगा तो अफसोस होगा मगर आंखों में आंसू नहीं आएंगे। लेकिन आप सोचिए कि ये अज़ाए सैयदु शुहदा का तस्करा है, जिसका अपना बेटा मरा है उसके सामने उसके बेटे के मरने की कैफियत बयान कीजिए, नहीं रोएगा। अली अकबर का तस्करा कर दो, आंखों में आंसू आ जाएगा, रोने लगेगा, ये मौजज़ा है। तो अगर अज़ाए सैयदु शुहदा मौजज़ा है तो मौजज़ा किसी बगैर मौजिज़ नुमा के नहीं, बगैर मौजिज़ नुमा कौन है इसका मौजिज़ नामा। किसी आजादार से पूछिए कि ये आजादारी तुम्हारी वजह से बाकी है, वो हाथों को जोड़ देगा, कैसी बातें कर रहे हो, हम आजादारी की वजह से बाकी हैं, हमारा वजूद आजादारी की वजह से है। ये तो हमारा शरफ है कि हम आजादारी हुसैन में इस्तेमाल हो गए, ये शरफ है हमारा कि हम आजादारी हुसैन में इस्तेमाल हो गए। और ये याद रखिएगा, मौजज़ा भी अल्लाह की तरफ से, मौजज़ नुमा भी अल्लाह की तरफ से होता है, और जो चीज मौजज़े में इस्तेमाल होती है वो भी खुदा की तरफ से होती है, और उसे भी खुदा आजमत दे देता है, फजीलत दे देता है। नाक़े साले ढेरों ऊंट दुनिया में पाए जाते हैं, लेकिन कोई ऊंट भी नाक़े साले की अजमत का मुकाबला नहीं कर सकता। क्यों? इसलिए कि वो मौजज़े में इस्तेमाल हो गया। ढेरों कुर्बानियां होती हैं बकरीद के दिन, लेकिन कोई कुर्बानी उस दुम्बे का मुकाबला नहीं कर सकती जो इस्माइल का फिदिया बन गया। आप अपनी यानी खुदा बंदे आलम का उजूल है कि मौजज़ा बाफजीलत, मौजिज नुमा पाफजीलत, और जो चीज मौजज़े में इस्तेमाल हो जाए अल्लाह उसे भी अजमत दे देता है। ये आज़ादारी मौजज़ा है, पर्दे गैब में बैठा हुआ इमाम मौजिज नुमा है, और कितने खुशकिस्मत हो कि तुम्हें इस मौजज़े में इस्तेमाल कर लिया गया, कि तुम्हारा इस्तेमाल इस मौजज़े में कर लिया। मैंने अर्ज किया कि देखिए हदीस है ना, मम बका अलल हुसैन और अबका और तबा का वजबत लहुल जन्नत, रोए रुलाए दोनों की अजमत है, दोनों की अजमत है, इससे बड़ी कोई दौलत। देखिए मामला क्या है, आपको एहसास हुआ अभी लॉकडाउन में जब आपका ये जिक्र हुसैन, ये आजादारी आपसे छीनी नहीं गई, बस सिर्फ उस पैमाने पे आप नहीं मना पाए कि जिस पैमाने पे आप मनाते थे गुज़श्ता साल। क्या कैफियत थी आपकी, कितनी बेचैनी थी आपके अंदर, कितनी बेकरारी थी आपके अंदर। ढेरों लोगों ने इस्तग़फ़ार करना शुरू कर दिया, मौला कहीं हमसे कोई गुनाह तो नहीं सरज़द हो गया, कहीं हमसे कोई खता तो नहीं हो गई कि ये नेमत हमसे छिन रही, नहीं कर पाए। अपनी कैफियत आपने देखी ना कि कुछ सिर्फ कमी आ गई। आप उसके दिल से पूछिए कि जो जिक्र हुसैन करता है, जिसका काम था हुसैन पर रोलाना, जिसकी जिंदगी का मकसद था यह फ़ज़ाइल अहले बैत बयान करना, यह मसाइब अहले बैत बयान कर, ये इसका एहसास मुझे नहीं हो सकता, इसका एहसास किसी उसी को हो सकता है कि जिसका ये नेमत छीन जाए। मैं सिर्फ इतनी गुजारिश कर रहा हूँ कि आप हमारे एजाज भाई के हक में दुआ कीजिए कि अल्लाह इन्हें शफाए कामिला अता फरमाए, सेहत अता फरमाए। आज हमारे और आपके 11वें इमाम की शहादत की तारीख, आप देखिएगा
मैं मसाए पढ़ देता, खत्म हो गई गुफ्तगू। ये दुआई है जो मैं करवा रहा हूँ मसाए, लेकिन अब खत्म हो रही है ना ये रौनक खत्म। देखिए मैंने अभी अर्ज किया था किसी मजलिस में हुसैन का जिक्र रहेगा, मजलिस होगी, लेकिन इस दो महीना आठ दिन की जो रौनक है ना वो नसीब नहीं होगी। अब जो अगले साल जिंदा रहेगा उसी को मिलेगी, और किसी को नहीं मालूम कौन जिंदा रहता है कौन नहीं रहता। ये रौनक कि जो सिर्फ और सिर्फ हमें ये दो महीना आठ दिन देखने को मिलती है। मजलिसें होंगी, जिक्र हुसैन होगा, तस्किरे हुसैन होगा, है कि नहीं। तो आप सोचिए कि ये, मैं सिर्फ इतना बताना चाहता हूँ कि कितना सख्त है उसके कलेजे से पूछिए। यानी ये वो दौलत है तो छीन जाती है ना, तो इंसान अपने को यतीम महसूस करने लगता है, यतीमी का एहसास होने लगता है। ऐसा लगता है कि हम जलते हुए सहरा में हमें छोड़ दिया गया है, जलते हुए सहरा में। हमारा इमाम, 11वां इमाम, 32 साल, सन 232 में विलादत और 260 में शहादत, कितनी उम्र बनी ऐन जवानी के आलम में। और आप जानते हैं इस इमाम को 2 साल तक लोगों ने 10वें इमाम के साथ देखा, 2 साल के बाद फिर अब इमाम को जो देखा गया वो 22 साल की उम्र में, जब इमाम की शहादत हुई है, इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम। और जैसे ही देखा गया और कुछ ही दिनों के बाद उठा के जेल में डाल दिया गया, जेल में डाल दिया गया। यानी दो इमाम है कि जिन्होंने ज़्यादातर वक्त अपना जेल में बिताया है, यानी पब्लिक में कम रहे हैं अवाम के दरमियान। एक ये हमारा इमाम और आपका 11वां इमाम, और एक हमारे और आपके 7वें इमाम, इमाम मूसी काजिम अलैहिस्सलाम। लेकिन 7 साल जेल में डाल दिया गया, 22 साल की उम्र जेल में डाल दिया गया, और जेल में ज़िंदगी बसर की। क्यों? सिर्फ इसलिए, ये दुश्मन के जुमले हैं, चूँकि इमाम का भी हक अदा करना है ना, तो जुमले इस इमाम के हवाले से भी अर्ज़ कर दूँ, बात ख़त्म हो गई, मसाइब हो गया है, पढ़ चुके हैं मस्जिद, सिर्फ और सिर्फ मेरी भी शिरकत हो जाए, आज आखिरी दिन है ना, मेरी भी शिरकत हो जाए, इस इमाम का तस्करा मैं भी कर लूँ, सिर्फ इसलिए कि वो बच्चा पैदा ना होने पाए। और आप देखिएगा 8वें इमाम क्या उम्र, 9वें इमाम, 10वें इमाम, 11वें इमाम, इन सब को कम सिनी में ही शहीद किया गया है, कम सिनी में ही। क्यों? इसलिए कि ये तसलसल है इनकलाब हुसैन का, चूंकि डर बढ़ गया था कि अब वो इनकलाब हतमी तौर पे आने वाला है कि जिसका वादा नबी ने किया था, वो बच्चा पैदा होने वाला है कि यमलउल अर्ज़ा क़िस्तं व अदला, कि जो इस जमीन को अदालत और इंसाफ से भर देगा। लिहाजा पहली कोशिश थी कि वो बच्चा पैदा न होने पाए, लिहाजा जैसे ही इमाम जाहिर हुए बाप के जनाजे में शिरकत की 11वें इमाम ने, तो डर था कि कहीं ऐसा ना हो कि ये आखिरी मंजिल, सुना था ना कि 12 तक जाएगा और 12वां वो जो आएगा, तो 11 तक का यकीन हो गया कि आ गया, अब कहीं ऐसा ना हो कि ये भी बच्चा पैदा हो जाए। लिहाजा इमाम की शादी से पहले इमाम को जेल में डाल दिया गया, इमाम को जेल में डाल दिया गया। लेकिन अल्लाह का इंतज़ाम, कि खुदा का तो उसूल है ना कि खुदा जालिम को ख़त्म करने वाले को उसी के सामने, उसी की आंखों के सामने वजूद भी देता है और परवरिश भी करता है, ये उसूल है उसका, अल्लाह का। मूसा का वाक़या आपके जहन में है कि मूसा को फिरौन की आगोश में पाल दिया अल्लाह ने, लेकिन ये इंतजाम जेल में डाल दिया कि न शादी हो। लेकिन मसला आ गया कि एक ईसाई आकर के, वाकया नहीं पढ़ूंगा, सुना हुआ वाकया, कि ईसाई आके कहने लगा कि हमारा मजहब सच्चा, का कैसे, का देखो हमारा मुझे आसमान की तरफ इशारा करता हूँ बारिश हो जाती है, कोई जवाब नहीं। नतीजा ये है कि किसी ने कहा आपके पास मौजूद है मुकम्मल मोजज़ा मौजूद है, कि जिसे इमाम हसन अस्करी कहा जाता है, आए आके कहने लगे फरजंदे रसूल आपके जद के दीन को खतरा लाहिक हो चुका है, अब आप ही बचा सकते हैं।
इमाम को निकाला गया, जब आए हैं और मौजज़ा दिखाया है तो लोगों को पता भी नहीं था कि ये इब्ने रसूलिल्लाह है। जब ये मौजज़ा देखा और इमाम ने कहा कि मैं रसूल का गोश्त हूँ, पोस्त हूँ, खून हूँ, तो लोगों को पता चला, तो अब मजबूर हो गया अब्बासी खलीफा इमाम को रिहा करने पे। 6 महीना या 8 महीना इमाम रिहा रहे, और इसी 8 महीने के दरमियान में इसी दरमियान में इमाम की आखिरी इमाम की विलादत का इंतजाम हो गया और फिर जेल में डाल दिया गया, फिर जेल में डाल दिया गया। और अभी इमाम कमसिन था, ज्यादातर मासूमों को हमारे यहां कमसिनी में ही यतीमी का दाग देखना पड़ा है। कमसिन थे इमाम, चंद साल के, 4 साल या 5 साल के, कि इमाम को 5 रबीउल अव्वल को जहर दे दिया गया, बकौल 4 रबीउल अव्वल को। और फिर 5 रबीउल अव्वल और 6 रबीउल अव्वल आई है, इमाम बिस्तर से उठ भी नहीं सकते थे, उठ भी नहीं सकते थे। मैं मसायब ना बयान करता, लेकिन हक है हमारे ऊपर, हमारे जमाने के इमाम का बाप है, हमें पुरसा पेश करना है अपने इमाम को, मौला इमाम जमाना को पुरसा पेश करना है। कैसे तस्करा ना किया जाए उस इमाम का, कैसे जिक्र ना किया जाए उस इमाम का। जहर दे दिया, कातिल तरीन जहर, इमाम बिस्तर पे आ गए। 8 रबीउल अव्वल की सुबह नमाज इमाम ने अदा की और उसके बाद दम निकल गया। लेकिन आप सोचिए कि ये चंद साल का हमारा इमाम, इसकी मजलूमी, बस ये जुमला मैंने मसायब तमाम कर दिया, उसकी मजलूमी ये थी कि खुल के अपने बाबा पे रो भी नहीं चल रहा था। वो चाहता था, अब एक बच्चे के सामने अभी एक हादसा हुआ था, छोटी सी बच्ची और छोटा सा बच्चा, बाप बाहर गया, कोई एक्सीडेंट हो गया, किसी कोई हादसा हो गया, किसी ने मर्डर कर दिया, घर बाहर गया था सामान लेने के लिए, वापस लेकर के जब जनाजा घर में, ये पाकिस्तान का वाकया, लेके पहुंचे हैं तो लेकर के घर के अंदर पहुंचे तो बिस्तर पे लिटा दिया गया। बच्चे समझ नहीं पा रहे थे मेरे बाबा को हुआ क्या है, बार बार माँ का दामन पकड़ पकड़ के कहते थे कि अम्मा बाबा बोल क्यों नहीं रहे, बाबा उठ क्यों नहीं रहे, बाबा इस वक्त तो नहीं सोते थे, बाबा हमारी बात का जवाब क्यों नहीं दे रहे। आप सोचिए कि अगर बचपने में किसी का बाप इस दुनिया से रुखसत हो जाए तो उसके दिल की कैफियत क्या होती है। इस इमाम की मजलूमी यह है कि बाप का जनाजा सामने रखा है, आंसू बहा के रोना चाहता है, नहीं रो सकता, दुश्मन बाहर बैठे हुए हैं। मैं कहूंगा बेशक मौला, हमारे इमाम ज़माना आप पे ये बहुत बड़ा सितम है कि आपको आपके बाबा पे खुल कर रोने नहीं दिया गया, लेकिन किसी ने आपके गालों पे तमाचे नहीं मारे, किसी ने आपके बालों को नहीं खींचा, किसी ने आपको दुर्रे नहीं मारे। जरा करबला के मैदान में आके देखो, अरे एक 4 साल की बच्ची है, सामने बाप का टुकड़े टुकड़े लाशा, रोना चाहती है, कोई तमाचे मार रहा है, कोई बुंदे छीद रहा है।